السلام علیکم ناظرین اکرام، میں ہوں آپ کا میزبان ابن سراج الدین شیخ اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل سراجی چینل۔ ناظرین، آج جو ہمارے سراجی چینل کی جانب سے پروگرام ہے اس کا ٹاپک ہے توبہ، اور یہ توبہ کی پارٹ 3 ہے۔ اس سے پہلے بھی پارٹ 1 اور پارٹ 2 پروگرام ہم لوگ کر چکے ہیں، آپ لوگ دیکھتے رہیے ہمارے پروگرام کو۔ اور ناظرین کرام، پروگرام اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ حضرت کی بارگاہ میں ایک گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے سراجی چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں یا ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اسے سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی اس کے بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا تاکہ ہماری ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، الحمد للہ۔ اس سے پہلے دو بیان توبہ پہ ہو چکا ہے، تیسرا بیان ہے آج۔ ہمارے معاشرے میں جو برائی ہے وہ ہمارے نظروں سے چھپی ہوئی نہیں ہے، ہر کوئی جان رہے ہیں، ہر کوئی دیکھ رہے ہیں کہ برائیاں ہیں اور زیادہ برائیاں بڑھتی ہی جا رہی ہیں، اس میں کمی کچھ بھی نہیں ہو رہی۔ آج کچھ لوگ تو یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم گناہ کر رہے ہیں تو جب ہماری زندگی آگے چل جائے گی، جب ہم بڑھاپے میں جائیں گے تب ہم توبہ کر لیں گے۔ لیکن ایسے لوگوں سے، اب کچھ لوگ ایسے بھی سوچتے ہیں کہ میں تو بہت گناہ کیا ہوں، کیا پتا اللہ رب العزت ہماری توبہ کو قبول فرمائے گا یا نہیں فرمائے گا، کہ ہم نے بہت گناہ کیے ہیں۔ اور ہر کوئی جب اپنے اندر جھانک کے دیکھتا ہے تو خود ہی اندازہ کر لیتا ہے کہ میں کتنے اچھے عمل کیا ہوں اور میں کتنا برا کیا ہوں۔ ہر کوئی اگر اپنے اندر جھانکے تو یہی بولتے ہیں کہ آج ہم لوگ کہتے ہیں کہ دوسرے کی اصلاح کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کے اندر کوئی برائی دیکھیں، کوئی گناہ دیکھیں تو اس کو ہم ڈائریکٹ کہیں کہ یہ آپ کے اندر کمی ہے، تو اس سے اس کی اصلاح ہوتی ہے۔ لیکن آج ہم لوگ اس چیز کو الٹا کر دیا ہم نے، کہ مطلب کسی کے سامنے یا کسی کو جس کے اندر برائی ہے اس کو کہنے کے بجائے ہم دوسروں کو کہتے ہیں، اور ایسا کر کے ہم اپنے گناہ میں اضافہ کرتے ہیں۔ ایک یہ غیبت ہو جاتی ہے بازا، اور بارہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ غیبت نہیں بلکہ یہ تو بہتان بھی ہو جایا کرتا ہے۔ جو چیزیں انسان کے اندر نہیں ہوتی ہے وہ چیز لوگ بول دیتے ہیں، اگر وہی چیز ہوتی ہے تو وہ غیبت ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ پڑھا کے بولنے سے یہ کہ یہ بہتان ہو جایا کرتا ہے۔ اور ہم جو آج معاشرے میں برائیوں کی اصلاح کرنے کے بجائے خود ہی اپنے اندر برائی کا اضافہ کر دیتے ہیں، تو ہمیں دوسروں کی اصلاح کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کسی کے اندر کوئی غلطی دیکھیں تو اس کو ڈائریکٹ کہیں، دوسروں کے نہ کہیں۔ تو اسی طریقے سے کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم تو بہت گناہ کیے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے توبہ قبول فرمائے گا کہ نہیں فرمائے گا۔ تو ایسے سوچنے والے اور ایسے سوچ رکھنے والوں سے خاص کر کے میں اس سراجی چینل کی جانب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ایسی سوچ نہ رکھیں، کیونکہ ہر کوئی جانتے ہیں، ہر مسلمان جانتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سید الانبیاء ہیں، سارے نبیوں کے سردار ہیں۔ اور جب ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سارے نبیوں سے افضل و اعلیٰ ہیں، چاہے جس اعتبار سے بھی آپ دیکھیں، ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سب سے بلند ہیں، سارے نبیوں سے بلند ہیں۔ تو جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبی سے بلند ہے مقام و مرتبہ کے لحاظ سے، جس اعتبار سے بھی دیکھیں، تو پھر اسی طریقے سے ان کی امت بھی سارے نبیوں کی امت سے بلند ہوں۔ تو جب اور نبی کی امت چاہے جتنے بھی گناہ کیے ہوں، اگر وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں اور روتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں، تو اللہ رب العزت اس کی توبہ کو قبول فرما دیتا ہے۔ تو ہم تو اس نبی کے امتی میں سے ہیں کہ جو نبی سارے نبیوں کے سردار ہیں، تو ہم اگر صرف دل سے اگر توبہ کرتے ہیں تو اللہ رب العزت ہماری توبہ کو ضرور قبول فرمائے گا۔ ایک واقعہ میں صرف آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں کہ یہ واقعہ اگر آپ سنیں اور اس پر غور کریں تو انشاءاللہ، اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں اچھی ہو جائیں گی۔ بنی اسرائیل کا واقعہ ہے کہ ایک شخص، ایک نوجوان بہت ہی گناہگار، بہت ہی بدکار تھا، اس کی عادت بہت ہی خراب تھی، اس کی برائی کی وجہ سے کہ معاشرے میں جو آج ہمارے ہوتے ہیں۔ اس واقعات سے ہٹ کے کچھ میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ برائیاں ایسی ہوتی ہیں کہ اس سے اپنا نقصان ہوتا ہے،
कुछ बुराइयाँ ऐसी होती हैं कि अपना भी नुकसान होता है और दूसरों का भी नुकसान होता है। जैसे कि आज हम अगर नमाज नहीं पढ़ते, इस पर अल्लाह हमको सजा देगा, ये हमारी अपनी खराबी है। लेकिन कुछ ऐसी बुराइयाँ होती हैं कि जिससे अपनी खराबी के अलावा दूसरे की भी खराबी होती है। तो इस तरीके से दोनों खराबी में फ़र्क ये होता है कि अपनी खराबी करने वाले गुनहगार तो ये भी हैं कि गुनाह करते हैं, बुरा करते हैं, तो ये भी गुनहगार हैं। लेकिन ऐसी बुराई, ऐसा गुनाह करना कि खुद भी गुनहगार हो जाए, दूसरों को भी गुनाह करने का मौका दे दे, दूसरों को भी गुनाह करवा दे, तो ऐसी बुराई जो है अपनी बुराई सिर्फ होने से ज़्यादा वो बड़ी बुराई हुआ करती है। तो अब देखिए, वो नौजवान जो था बनी इसराइल का, वो ऐसा बुरा शख्स था कि वो खुद अपनी ही तबाही बर्बादी नहीं करता था, बल्कि दूसरों को भी बर्बाद करता था, दूसरों को भी परेशान करता था। जब उसकी बदआमारी से, उनकी बुराई से, उनकी शरारत से सारे शहर के लोग परेशान हो गए, सारे शहर के लोग अल्लाह की बारगाह में दुआएं करने लगे कि या अल्लाह हम सबको इस नौजवान की बुराई से, इसकी बदकारी से, इसके बुरे अमल से हम सबको बचा ले। अल्लाह की बारगाह में दुआएं करने लगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहाँ के लोगों की दुआएं कबूल फरमा ली और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही कही के मूसा अलैहिस्सलाम जाओ, फरां शहर में एक नौजवान रहता है, उसको शहर से बाहर निकाल दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के फरमान के मुताबिक उस शहर में जाते हैं और उस जवान को वहाँ से एक बस्ती में ले आकर छोड़ देते हैं। उसके बाद अल्लाह के रूह में से फिर उसको उस बस्ती से भी निकाल दिया गया। वहाँ उस बस्ती के लोग परेशान हो गए उनसे, तो वहाँ से भी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस जवान को वहाँ से भी निकाल देते हैं। अब वो नौजवान वहाँ से निकलता है तो अपना ठिकाना ऐसी जगह बनाता है कि जहाँ पर दूर दूर तक कोई हरियाली नहीं थी, वहाँ पे न किसी इंसान का, किसी जानवर का, चरिंद पर किसी का वहाँ तक गुजर तक नहीं था। ऐसी जगह में जा कर के वो एक गार में अपना ठिकाना बनाया, और जब वहाँ पे ठिकाना बनाया तो वहाँ पे बीमारी के आलम में वो बहुत ज़्यादा जब बीमार पड़ता है, कमज़ोरी के आलम में वो गिर जाता है और मरने के करीब हो जाता है। उस वक्त वो शख्स ये कहता है, उस आजिज़ी के आलम में, उस परेशानी के आलम में वो नौजवान ये कहता है कि काश के इस वक्त अगर हमारी माँ होती तो मुझ पर शफ़क़त करती और हमारी इस बेकसी और बेबसी पर रोती, काश के इस वक्त अगर हमारे बाप होते तो हमें इस परेशानी से निकालते, हमारी मदद करते, हमारी बर्दाश्त करते, काश के इस वक्त अगर हमारी बीवी होती तो हमारी जुदाई पर रोती, काश के इस वक्त अगर हमारे बच्चे होते तो अल्लाह की बारगाह में दुआ करते कि या अल्लाह मेरा बाप अगरचे गुनाहगार है, बदकार है, लेकिन या अल्लाह इस मुसाफिर बाप को मेरे तो या अल्लाह गुनाहों को बख्श दे और इनकी परेशानी को, बीमारी को या अल्लाह दूर कर दे, मेरे लिए वो दुआएँ मेरे बच्चे करते हैं, और अगर हम दुनिया से चल जाते तो हमारे बच्चे हमारे जनाजे में जाते। इसके इतना कहने के बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआएँ करने लगता है कि या अल्लाह पाक परवरदिगार आलम, तूने मुझे अपने माँ बाप से, बीवी बच्चों से, अपने अजीज वतन से मुझे तूने दूर किया है मेरे गुनाहों के सबब, या अल्लाह तू अपने फजल व करम से दूर ना करना, या अल्लाह तूने हमें अपने अजीज़ों से दूर करके, अपने रिश्तेदारों से, अपने घर वालों से दूर करके तूने मेरे गुनाहों के सबब से मेरा दिल जलाया है, या अल्लाह अब इस गुनाहों की वजह से तू हमें जहन्नम के अजाब में न जलाना। वो नौजवान रोता है, गिड़गिड़ाता है, चिल्लाता है, या अल्लाह तू अपने फजल व करम से हमें दूर न करना, अगरचे तूने हमें सबसे दूर कर दिया है लेकिन अपने फजल व करम से दूर न करना, अगरचे तूने सबसे हमें दूर करके मेरे दिल को जलाया है, हमारे गुनाहों के सबब हमें जहन्नम में न जलाना। इतना कहना था, अल्लाह रब्बुल इज्जत को रहम आ जाता है। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उस गुनाह उम्मत में गुनहगार शख्स की तरफ फरिश्ता भेजता है जो कि उसके बाप की शक्ल में होता है, और हूर को भेजता है जो उसकी बीवी की शक्ल में होती है, गिलमान को उनके बच्चों की शक्ल में भेजता है, सब उनके पास जाके उनको घेर लेते हैं और उनकी बीमारी दुरुस्त करने लगते हैं।
अब वो जवान जब देखता है जहाँ पे ना उसके कोई माँ बाप थे, बीवी बच्चे थे, जहाँ पे दूर दूर तक कोई हरियाली नहीं थी, वहाँ पे चरिंद परिंद जानवर किसी का वहाँ पे गुजर तक नहीं था, अब इस हालत में है कि उनके माँ भी मौजूद है, उनके बाप भी मौजूद है, उनके बच्चे भी मौजूद है, उस जवान की खुशी की कोई इंतहा न रही, वो खुशी के मारे इस खुशी के आलम में वो इंतकाल कर जाता है। इंतकाल करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी कि फलां फलां जगह पे मेरा एक दोस्त इंतकाल कर गया है, जाओ उसकी तकफीन और तदफीन का इंतजाम करो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उस जगह पर पहुँचते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम क्या देखते हैं कि ये तो वही नौजवान है जिसकी बदकारी की वजह से, जिसके बुरे अमल की वजह से सारे शहर के लोग परेशान हो गए थे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें शहर से बाहर निकालने का, शहर बदल करने का हुक्म फरमाया था, और जब मैं उसे बस्ती में जब ले जाकर रखा तो उस बस्ती के लोगों को भी परेशान किया, वहाँ से भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे निकालने का हुक्म फरमाया। ये तो वही बदकार शख्स है, ये तो वही गुनहगार शख्स है, लेकिन ये नौजवान इतना बड़ा गुनहगार होने के बावजूद अल्लाह का दोस्त कैसे हो गया? इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं, अर्ज गुजार होते हैं कि या अल्लाह पाक परवरदिगार आलम, तू जो कहा कि ये मेरा दोस्त है, या अल्लाह तेरा ये दोस्त कैसे हो गया? ये तो वही शख्स है जिसकी बदकारी से, जिसके बुरे अमल की वजह से सारे लोग परेशान हो चुके थे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ए मूसा, अगरचे वो गुनहगार था, अगरचे वो बुरा था, लेकिन इस परेशानी की हालत में, इस मुसीबत में जब वो घिरा तो उस वक्त इतना रोया, इतना परेशान हुआ, इतना गिड़गिड़ाया कि मुझे उस पर रहम आ गया, और आसमान वाले भी रोए, जमीन वाले भी रोए उनकी बेबसी पर, उनकी परेशानी पर। तो जब उनके परेशानी पर, उनकी मुसीबत पर जब आसमान वाले रोए, तो फिर सबको जब रहम आ सकता है, मैं तो अरहमुर रहीम भगवान, तो मुझे उस पर रहम क्यों नहीं आता? इसलिए मैंने हूर को उसकी बीवी की शक्ल में, फरिश्ता को उसके बाप की शक्ल में, और जो उनके गुरु गुरबान को उनके बच्चे की शक्ल में जो वहाँ पर मैंने भेजा है ताकि उनकी ताज़ियत करें। और ये नौजवान अगरचे गुनहगार था, लेकिन जब बहुत ज़्यादा रोने की वजह से, बहुत ज़्यादा गिड़गिड़ाने की वजह से इस पर मैंने रहम किया है, सब लोगों को जब रहम आया तो मैं तो अरहमुर्रहीम ही हूँ, मैं इतना रहम करता, इसलिए मैंने इसको गुनाहों को माफ़ फरमा दिया है, इसलिए आप उसकी तकफीर और तकफीर का इंतजाम करें। तो इस वाक़िया को बयान जो मैंने किया, इस पर गौर करने का मकाम है कि वो नौजवान जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का शख्स था, वो बहुत ही बुरा अमल करता था, उनकी बुराई से सिर्फ वो अपने आप की खराबी नहीं करता था अपनी बुराई की वजह से, बल्कि अपनी खराबी करने के साथ साथ लोगों को भी परेशान कर रखा था। इतना बड़ा गुनहगार शख्स भी अगर अल्लाह की बारगाह में, अगर वो सिर्फ दिल से अगर तौबा करता है, रोता है, अल्लाह का खौफ पैदा करता है, अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है, रोता है, दिल जाता है, अल्लाह उसकी तौबा को कबूल फरमा देता है, उसके गुनाहों को माफ़ भी फरमा देता है, और फिर उसे अपना दोस्त भी बना लेता है। तो हम तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नहीं, बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम के भी जो सरदार हैं, हमारे आका करीम अलैहिस्सलाम उनकी उम्मत में से हैं, हम भी अगर गुनाह से तौबा करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह की बारगाह से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने नबी के सदक़े में हमारे तौबा को ज़रूर कबूल फरमाएगा और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा, और इंशाअल्लाह अल्लाह अपने नेक बंदों की फ़हरिस्त में हमारा गुनाह दर्ज फरमा देगा। इसलिए हमें आपको सब चाहिए कि ये ज़िंदगी कब तक है हमें आपको पता नहीं है, इसलिए जितनी जल्द हो सके गुनाहों से तौबा करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह हमें आपको सबको सुनने से ज़्यादा इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, अभी आप हज़रात के सामने हमारे कारी साहब तौबा पर एक बहुत ही बेहतरीन खिताब फरमा रहे थे। आप हज़रात की ये जिम्मेवारी है कि इस प्रोग्राम को अपने दूसरे मोमिन भाइयों तक शेयर कीजिए और साथ ही हमारे सिराजी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। नाज़रीन, इंशाल्लाह कल फिर हम आप हज़रात की खिदमत में हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपने दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी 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 नबी।